ओ जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से शौक़ करें आप। 16 अदद पट्ठियाँ पट्ठे बच्चे हैं ये सारे, ठीक है जी। 16 अदद हैं। लोकेशन लाहौर शहर, कारगो, आल पाकिस्तान। मेरे भाई वीडियो को लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करना है। अच्छी से अच्छी वीडियो भाइयों तक आए। 16 पट्ठियाँ पट्ठे हैं। नंबर नोट कर ले 0314 45 81 391। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। नंबर नोट कर लें 0314 45 81 391 नंबर है। और 800 रुपये पर फाइनल है, ठीक है जी। पर पीस 800 रुपये है। सारे पट्ठियाँ पट्ठे हैं, कोई इनमें बड़ा परिंदा नहीं है। और इंशाल्लाह ताला मज़ा आएगा भाइयों को परिंदों का शौक़ करके। ये जी शौक़ कर लें आप। जिसकी समझ में आए वही भाई रब्ता करें।